बहुत बहुत सारे जने मुझसे ये पूछते थे कि भाई तुम वीडियो एडिट वगैरह कैसे करते हो। सबसे पहले प्लस वाले पॉइंट पे, उसके बाद हमारी ये इधर से वीडियो नहीं निकली, फिर हम जाएंगे पीछे। शायद हो सके कि लाइब्रेरी में आ गई हो, इसमें नहीं आई, तो हम पीछे जाएंगे वापस। जैसे कि कल हमने एक वीडियो एडिट करी थी, उसके बारे में थोड़ा सा समझाऊँ तुम्हें। ये वीडियो है, ये प्ले नहीं हो रही, ये वाली वीडियो मान लो। ये भी डिफ़ॉल्ट करी हुई है। ये 5 सितंबर, अभी प्रोसेसिंग ले रही है थोड़ा सा। जैसे कि ये वीडियो है, इसकी वॉल्यूम कम कर दूँ, शायद तुम्हें सुनने में कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे कि इसके भी वॉल्यूम, सबकी एक एक करके वॉल्यूम कम करना है हमें, क्योंकि इस पे हम म्यूज़िक ऐड कर सकें। जैसे कि ये वीडियो है, ठीक है, जैसे कि ये वीडियो एडिट करी गई है, तो तुम मैं स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा मैं कैसे एडिट करते हैं, कौन कौन से फ़िल्टर यूज करते हैं, कौन कौन सा इफ़ेक्ट लगेंगे। अभी देखो पूरा यहाँ पे, जैसे कि हो गई ख़त्म। अब देखो इसमें है ना FX, इसमें नीचे फ़िल्टर का ऑप्शन दबा के इसमें एडजस्ट करेंगे, ठीक है। इसमें आएगा शार्क शार्क शार्क, ये वाला, इसे हम 50 तक रखेंगे, 49, 55 तक भी रख सकते हैं। इससे ये इस वाले को छोड़ दे के इसमें करेंगे एडजस्ट, और इसके बाद ये आ गया, इसे भी 55 ही रखेंगे।